कितना अच्छा लग रहा है, मस्त है। चिकन हक्का नूडल्स, आई रियली लव इट। तुमको पसंद है क्या? बहुत पसंद है। शेजवान सॉस के साथ यहाँ पे डाल के शेजवान सॉस और फिर खाना बिल्कुल मस्त है। डन एंड डस्टेड, आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। देखो, तुमको हाका नूडल पसंद है या नॉर्मल? हक्का नूडल्स पसंद है। क्यों? पता नहीं क्यों, लेकिन हक्का नूडल्स पसंद है मेरे को। और बिरयानी? बिरयानी तो मेरे मुराबादी बिरयानी पसंद है, मुराबादी। हम्म। ये मेरे फेवरेट।